हम्म। तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत बढ़िया होंगे। तो डोर में ये वाला हिंदी से आप लोग लगाए होंगे, बहुत ज़्यादा लगता है। अभी ये ट्रेंडिंग में चल रहा है। जो हमारे हाथ में दो हिंजिस देख रहे हैं, अभी इस डोर में लगाएंगे। अभी आप लोगों को दिखाएंगे ये वाला हिंजिस जो गला कर लगाते हैं। और आइए थोड़ा दिखा दीजिए लोगों को। तो देखिए अभी इधर खाँचा गला दिया हूँ और इसमें ऐसे बैठेगा। अभी इसमें बैठ गया। इसी में तो स्क्रू कसना है आप लोगों को। जो एक्स्ट्रा स्क्रू है इसमें से नहीं कसिएगा, इसमें जो दिया जाता है यही कसिएगा, क्योंकि ये मोटर आता है। और अभी हम इसमें कस देते हैं, आप सबको दिखाते हैं। अभी ये हो गया। आइए थोड़ा इसमें भी लगा देते हैं, देख सकते हैं जो खांचा गलाया हुआ है। और इसमें बैठाएंगे। इसमें भी लगा दिए हैं दोस्तों, देख सकते हैं आप लोग। इसमें भी लगा दिए हैं और अभी इधर पे लगाएंगे। डोर इधर का है, अभी इसमें गलाना के लिए बाकी है, देख सकते हैं।